दिस इज शिफ्ट टू कंडक्टेड ऑन 1 मार्च 2023, अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर एंड वी आर लुकिंग एट द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन विच आर फ्रॉम द फील्ड ऑफ लिटरेरी एजेस, विच आर फ्रॉम द फील्ड ऑफ वी कैन से लिटरेरी टर्म्स. ऑल दीज टाइप ऑफ क्वेश्चन आर आस्ड एंड एज यू नो गाइज दैट आई ऑल्सो अपियर फॉर दिस पेपर, शिफ्ट टू पेपर. सो इट वॉज ओवरऑल द रिव्यू ऑफ द पेपर वॉज that the paper was moderate. Paper one was relatively, I would say, difficult than the last paper. We can say that in paper one, there were many questions that were asked from obviously different units. And these questions make, especially the number series and the data interpretation questions were a little tricky. One important observation was that in our paper, second paper, the questions mainly this time were asked from the first four units more. Means criticism and theory was asked, but not up to that extent. There were very few questions from cultural studies, and there were very less questions in terms of research methodology, and that is unit 10. Okay, so let's look at the questions. So Roman de la Rose, this was praised by which author? This is a work written by Chaucer, of course, and this was praised by which author? That was a question that was asked. So I don't remember the exact option because it is based on memory. So the next question they asked was the sequence of novels of Charles Dickens. Now, in this, we know that Charles Dickens' ke novels ka sequence mein, sabse pehle, we know Pickwick Papers was asked. Okay, Pickwick Papers. And Charles Dickens was a very important novelist in terms of our Indian literature, also influences on Indian literature. Many English novelists were influenced from Charles Dickens. And at LT level, there was this question that who called about Indians to exterminate that race. Aisa karke, it was a controversial remark that was made by Charles Dickens. Although this question was not asked in NET this time, but this is a very important question. Charles Dickens supposedly made a, you can say, colonial remark here on Indians, especially related to 1857, First War of Independence, we know, Mangal Pandey effect. So based on that, he said that exterminate that race. So it was a very offensive statement made by Charles Dickens. Then the next question that they may ask about Charles Dickens is that he actually showed the social reforms of English society of Victorian era. And then there is one more question that Charles Dickens comes from which field of journalism. So guys, we know that in journalism, we call it as beats, like sports beats, politics beats. So Charles Dickens was actually a parliamentary reporter. Very important point. Charles Dickens was a parliamentary reporter. Often they have been asking this question. Okay. So very important question. Parliamentary reporter thi. ठीक है. देन डीमाइथोलॉजिंग पे एक क्वेश्चन आया था. इसको मैं नेट की सीरीज में कराऊंगा. वी नो कि मैं अपने वीडियोस में दो पार्ट्स पे डिवाइड कर रहा हूँ. एक ऐसे क्वेश्चंस जो टीजीटी पीजीटी के लिए नेट में यूजफुल हैं, और ऐसे क्वेश्चंस जो स्पेशली ओनली फॉर नेट इंग्लिश के लिए यूजफुल हैं. तो ये वाला सेक्शन मैं नेट इंग्लिश में ले जाऊंगा. फिर फिलिप सिडनी और स्टीफन गोसोन पे गाइस, पिछले हमने देखा अभी शिफ्ट वन में भी क्वेश्चन थे, शिफ्ट टू में भी क्वेश्चन थे. फिलिप सिडनी का एन एपोलॉजी फॉर पोएट्री से पूछा था. स्टीफन गोसोन का जो है, हम देखते हैं कि जो पोइट्री एज एन अब्यूज करके उनका जो वर्क है, ठीक है, वो जो है वहां से पूछते हैं. स्टीफन गोसोन की रिप्लाई में फिलिप सिडनी ने लिखा था. फिर सो कोट्स बाय शेक्सपियर, जैसे इसमें एक कोटेशन ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है. सम अचीव ग्रेटनेस एंड सम हैव ग्रेटनेस थ्रस्ट अपॉन देम. सो दिस क्वेश्चन वॉज, आई थिंक इट इज आस्क फ्रॉम 12th नाइट, राइट. सो ये वाला जो कोटेशन है, ये हमारी शिफ्ट में भी पूछा गया, और अभी हमने देखा था कि शिफ्ट वन में भी शेक्सपियर के कोट्स बहुत ज्यादा पूछे गए. फिर एक माई शेक्सपियर करके कोटेशन, हमें पूरा याद नहीं है, बट माई शेक्सपियर करके कुछ क्वेश्चन आ रहा है ये कोटेशन. तो उसमें बेन जॉनसन और वर्ड्सवर्थ, इस तरह के ऑप्शंस पूछे गए थे. तो ये प्लीज आप लोग इसको सर्च करिएगा, मैं क्वेश्चन मार्क लेके छोड़ रहा हूँ. तो पूरी लाइन मुझे याद नहीं है. जो शेक्सपियर का एपिटाफ है उससे मिलती जुलती लाइन थी, बट एग्जैक्टली वो लाइन नहीं थी. शेक्सपियर का एपिटाफ आपको पता होना चाहिए, उसको भी लगे हाथों देख लीजिएगा. उसके अलावा गाइज, अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर
कॉर्पस लिंग्विस्टिक्स करके एक टर्म पूछा गया, जो कि आई थिंक रिलेटेड टू रिपोर्टिंग ऑफ रिपोर्टिंग, या हम कह सकते हैं जर्नलिज्म से रिलेटेड है। फिर उसके बाद प्रिंसेस बाय टेनिसन, बहुत इंपॉर्टेंट पोएम है गाइस। इसमें ऑप्शंस थे कि इसका फॉर्म क्या है, तो ये क्वेश्चन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसमें ऑप्शन में था बैले है कि मॉक एपिक है या क्या है, तो इसमें नैरेटिव पोएम इसका करेक्ट आंसर था। एक नैरेटिव पोएम है, हम लोग जानते हैं, ये एक सेटायर भी है फेमिनिज्म पर, और हम जानते हैं कि मैन फॉर द फील्ड एंड वुमेन फॉर द हर्थ करके ये टाइटल है, सॉरी ये कोटेशन है इसमें बहुत फेमस। फिर यूलिसिस की फॉर्म पूछी गई थी ऑप्शंस में, ड्रामेटिक मोनोलॉग है टेनिसन वाले यूलिसिस। फिर ईयर ऑफ ट्रेजर आयरलैंड पूछा गया था गाइस, ट्रेजर आयरलैंड आर एल स्टीवेंसन के वर्क से दो क्वेश्चन थे, तो 1883 में पब्लिश हुआ है ट्रेजर आयरलैंड, तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट था, 1883 ऑप्शन में था इसमें। फिर मैंने आप लोगों को याद होगा वेलेडिक्शन अ फॉरबिडन मॉर्निंग करके ये पोएम कराई थी, तो ये बेसिकली आपकी दो राइटर्स ने लिखी है सेम टाइटल से। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था कि किसने जो है सेम टाइटल से किन दो राइटर्स ने लिखी है, तो बहुत सारे क्वेश्चंस थे हम देख सकते हैं। मैच द फॉलोइंग बहुत अच्छा सा था, तो जॉन डन और फिर आंट जेनिफर टाइगर वाली एड्रियन रिच। जी हाँ, एड्रियन रिच से गाइस दो क्वेश्चन पूछे थे नेट में इस बार सेकंड शिफ्ट में, तो प्लीज नोट करेंगे, एड्रियन रिच आपके एग्जाम्स में भी पूछी जा सकती है, पीजीटी में स्पेशली, टीजीटी में भी। एड्रियन रिच अमेरिकन फेमिनिस्ट है, जिन्हें हमारे मेरे पेपर का पहला क्वेश्चन था ये, आंट जेनिफर टाइगर किसने लिखा है, तो एड्रियन रिच ने लिखा है गाइस, एनसीईआरटी का सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ दिया था। और एड्रियन रिच ने वेलेडिक्शन ऑफ फॉरबिडन मॉर्निंग से भी टाइटल लिखा है, जिसके नाम से ऑफकोर्स ज्यादा फेमस पोएम किसकी है, जॉन डन की है। इसके अलावा फिलिप सिडनी, मैंने ऊपर भी बताया उनके ऊपर बहुत सारे दो क्वेश्चन पूछे गए थे, एलिजाबेथन एज के रिनेसा मैन कहे जाते हैं। सैमुअल बटलर से क्वेश्चन था, सैमुअल बटलर हमारे हुडी ब्रास वाले, रेस्टोरेशन एज वाले। स्टीफन गोसोन ऊपर भी आए हैं, उन पर भी क्वेश्चन था। फिर ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि मुल्क राज आनंद के कैरेक्टर्स से क्वेश्चन थे, तो मुल्क राज आनंद के जो कैरेक्टर्स थे उनके तीन कैरेक्टर्स हमें आइडेंटिफाई करने थे, तो एक तो उसमें बखा था, नोट कर लेना बखा लखा, ये याद होगा एलटी में भी आया था इस बार, और इसके अलावा मुन्नू, ठीक है, और गंगू, ये तीन इनके फेमस कैरेक्टर्स हैं अलग अलग नॉवेल्स में, बखा मुन्नू और गंगू। हम जानते हैं गाइस कि मुल्क राज आनंद जाने जाते हैं अपने सोशल रिप्रेजेंट सोशल रियलिज्म के लिए, और खासकर जो लोअर सोसाइटी है इंडिया में उसमें जो है जैसे अनटचेबल है और इस तरीके की नॉवेल्स उन्होंने लिखे हैं लोअर सोसाइटी में, मार्क्सिस्ट राइटर हैं। तो उसके बाद फिर प्लेस ऑफ विजय तेंदुलकर, विजय तेंदुलकर का जो है प्लेस से पूछा गया था, सखाराम बिंदर, नोट कर लेना सखाराम बाइंडर, BINDER, सखाराम बाइंडर करके ये प्ले था। विजय तेंदुलकर हम जानते हैं एंग्री यंग मैन ऑफ इंडियन थिएटर कहे जाते हैं, ठीक है, जिन्होंने बहुत सारा एक बहुत फेमस प्ले लिखा है, शांतता कोर्ट चालू हुआ है, साइलेंस द कोर्ट इज इन सेशन, खामोश अदालत जारी है, तीनों नाम बता दिए मैंने। इंग्लिश में क्या है साइलेंस द कोर्ट इज इन सेशन, मराठी में क्या है शांतता कोर्ट चालू हुआ है, और हिंदी में क्या है खामोश अदालत जारी है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंटल प्ले माना जाता है विजय तेंदुलकर साहब का। इसके अलावा घासीराम कोतवाल, जो कि एक बहुत ही बड़ा एक कंट्रोवर्शियल प्ले माना जाता है, जिसने राइट्स भी हुए इस प्ले को जब स्टेज किया गया तो उस पर दंगे भी हुए, तो विजय तेंदुलकर महाराष्ट्रियन या मराठी लिटरेचर में बहुत बड़ा नाम है, और इंडियन लिटरेचर इंडियन प्लेज स्पेशली इन इंग्लिश में इनके प्लेज बहुत ट्रांसलेटेड हैं, ठीक है। तो तोरू दत्त का बियान का क्वेश्चन, देखो तोरू दत्त बार बार पूछी जा रही है, फर्स्ट पेपर में भी पूछा था और सेकंड शिफ्ट में भी पूछा है। राजमोहन्स वाइफ और फिर सीक्वेंस ऑफ नॉवेल्स, बंकिम चंद्र चटर्जी के नॉवेल्स का सीक्वेंस था, या फिर इंडियन नॉवेल्स इन राइटिंग के नॉवेल्स का सीक्वेंस भी पूछा गया था, ठीक है। ये सारे फिर अगर हम देखें तो हमारे नेट इंग्लिश स्पेशली फॉर थियरी क्रिटिसिज्म वाले सेक्शन में आ जाएंगे, ठीक है। तो आई होप गाइज आप लोग को ये सीरीज के साथ साथ, मेन क्या है कि हम लोग ने अपने नए नेट की सीरीज के एडमिशंस भी ओपन कर दिए हैं, तो जून वाले के लिए हमारे एडमिशंस अभी भी जा रही हैं। कई सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि सर 3 महीने में नेट का कोर्स कैसे होगा, तो 3 महीने में जब NTA नेट अपना एग्जाम करा रहा है तो हमें भी करना पड़ेगा, तो हमें जो है एक गोल्डन मौका मिला है कि इस साल हमारे 3 बार नेट के पेपर होंगे, एक बार अभी हो रहा है, एक बार जुलाई में और एक बार दिसंबर में। तो मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो लोग नेट के लिए इंटरेस्टेड हैं डेमो क्लासेस या फिर हमारे कोर्स से जुड़ने के लिए, तो उससे आप हमें कॉल कर सकते हैं और स्पेशली मुझे ड्रॉप कर सकते हैं मैसेज, मेरा नंबर है 9917258311,
तो इस नंबर पे आप मैसेज ड्रॉप कर देंगे, हम लोग एक पॉलिसी बना के होली के आसपास उस कोर्स को, मतलब हमारा एक जो रनिंग कोर्स है नेट का, जून के हिसाब से हम उसको शुरू करेंगे, ठीक है? तो जो भी साथी इंटरेस्टेड है कि जून में हम लोग प्लान कर रहे हैं, तो आप लोग बात करिएगा, जो हमारे ऑलरेडी एक कोर्स ले रहे हैं उनके लिए डिस्काउंट ऑफर है उसमें, ठीक है? होली पर हम लोग स्पेशल डिस्काउंट भी लगा ही रहे, ठीक? तो चलिए साथियों, फिर मिलता हूँ मैं आप लोगों से अगले लेक्चर में। जी, थैंक यू।